जी अस्सलाम वालेकुम। ये आपको मैं चेक करवाता हूँ, कस्टमरों के ऑर्डर हैं, ठीक है। जिन जिन लोगों के ऑर्डर हैं माशाल्लाह ये देख लें जी, चीज़ चेक कर लें। क्वालिटी आप देखें, क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, बगैर जोड़ के आप पूरा अल्हम्दुलिल्लाह 12 ज़रबे 3 के अंदर ये तैयार है। चीज़ की क्वालिटी माशाल्लाह चेक कर लें, ठीक है। ये चेक कर लें, बाउल चेक करें, माशाल्लाह क्वालिटी देख लें कितनी खूबसूरत है, ठीक है। ये चेक करें, चीज़ की 100% गारंटी होगी। ख़रीदने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पे हमसे रब्ता कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।